Education Center, Radiance 2013. It is really wonderful to see such an amazing gathering once in a happy year to boost the confidence of our little ones. And we feel really honored to have amongst us our honorable chief guest, Mr. Ajay Kapoor. Sir, your presence is really very important for us today. Thank you so much for coming. We also welcome the members of the management, Chairman Sir, Dr. A.K. Gupta, Director Sir, Mr. Arpit Gupta, Secretary, Mrs. Sudarshi Gupta, and our Principal, Mrs. Ruchi Medha. We thank you all for being here today. Thank you so much. Thank you so much. Deep Jyotir Para Brahma, Deep Jyoti Janardana, Deepo Me Haritu Papam, Deep Jyoti Namastute. I fold my hands before the Lord, the supreme force of this universe, in the form of this light. I adore this light which destroys all the pains resulting from my omissions and commissions. Light is considered as a symbol of prosperity, positivity, and the victory of good over evil. Light brings brightness with it and removes the darkness. Light makes it possible to see things clearly. So now we will have a traditional and auspicious lamp lighting ceremony as a tribute to Mother Saraswati, the goddess of knowledge. Mother, we pray for your blessings with all humanity. Give us wisdom to make this world a better place. May all human beings live in harmony with nature and other forms of life. May the truth prevail. May the darkness of ignorance be swept away by the dawn of self-realization. I hereby very kindly request our chief guest and the members from the management to kindly light the lamp. Shubham Karoti Kalyanam Arogyam Dhanasampada Shatrubuddhi Vinashya Deepa Jyoti Namastuti. I fold my hands before the light that brings prosperity, auspiciousness, good health, abundance of wealth, and destruction of the enemy's intellect. Here, darkness symbolizes the enemy's intellect, and with the arrival of light, the darkness disappears. Likewise, the light which is God's grace destroys darkness which is the enemy's intellect here. हम पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करते हैं कि एक बार जोरदार तालियों के साथ आज के इस प्रोग्राम का शुभारंभ करते हैं। To our director, sir. Sir, please accept these flowers from our little ones. See, our babies are coming to give the bouquets. Thank you so much, young lady. The kids, I guess, are really happy to see their counterparts here today. And now we have our robot gifting the bouquet.
I would request Principal Ma'am to kindly come on stage and say a few words. A very good evening, ladies and gentlemen. It's a real pleasure for me to welcome you all this evening. Today is the memorial day of Sudha Memorial as we are celebrating the annual day Radiance 2013 of our school. And I'm glad to see such a huge gathering of parents and distinguished guests to view the program. I welcome from the bottom of my heart our chairman, sir, Dr. A.K. Gupta, director, sir, Mr. Arpit Gupta, secretary, ma'am, Mrs. Sudarshi Gupta, parents, special guests, our chief guest, members of media, and our loving children. My little kids have put on in all their energy and efforts to bring up various performances. I hope that you all will definitely enjoy the show and witness the glow of our kids' talent. They have learned to enhance their personality, and today they'll express and spread their unique talent like the rising sun in front of you all. I am privileged to welcome amongst us a special icon of Kanpur city, Honorable Ajay Kapoorji. Ladies and gentlemen, let us welcome our chief guest, Sri Ajay Kapoorji, with a loud applause. I would like to appreciate Sri Ajay Kapoor that despite of his so busy schedule, he is always there for the inauguration of our annual function. His attachment towards children and management is really admirable. Sir, you are so helpful, kind, and generous to the person in need. This could not be described in words. You have organized numerous events for the budding stars of Kanpur in every field. Have always worked for the upliftment of our South Kanpur and helped a lot for its betterment. With these years of our journey, Kidzi has spread her wings to get new heights in academics and co-curricular activities. Sudha Memorial burst with activities throughout the session, class presentation, meaningful assemblies, and many competitions are organized in the school with the aim of developing student skill and inculcating competitive spirit to provide ample exposure and thereby preparing them for challenges of life ahead. Many national and regional festivals were organized with great zeal and enthusiasm. Students expressed themselves through dances, songs, and stage performances, which inculcated in them love for country and brotherhood. I am thankful to my kids' parents, staff, and management for their full support and trust on Sudha Memorial when we added SMEC class 1 to 5 to it. I really feel proud that our class 1 and 2 parents are highly appreciating our new methodology of teaching, which is without pressure, and our children are learning and enjoying. We don't teach children. We create conditions for them to learn. Believing in these words, we create a place where students study not only through examination and books, but also learning from nature, environment, discussions, and innovative ideas. We train the students to face the challenges of life ahead, which is all about finding a need and fulfilling it, finding a problem and solving it. To us, nothing is more important than nurturing the tender minds of precious little citizens of tomorrow with extreme love and care. We gear up them to take and responsibility right from their formative years,
we encourage their inquisitive minds so that the path of knowledge be one of discovery and joy. Dear parents, you have given us your precious stars. With our efforts and hard work, we have tried to present Radiance 2013 before you. We have 350 students like precious James who will perform and show their talent on the stage. My dear friends, these kids are very small. They will gain confidence when appreciated. It's a humble request to please cheer them up, clap for them, tap your feet, and dance with them on your seats and enjoy the performance of a budding artist. At last, I just pray to Almighty God to shower her blessings and bring laurels so that we can achieve the success with excellence. Thank you. Enjoy the show. The strength not only in sports and academics, but in cultural activities too. हम जानते हैं कि आप हैं बेकरार, पर अब सिर्फ कुछ पलों का है इंतजार और फिर शुरू होगा ये शो धमाकेदार. हम हैं स्मृति मिश्रा और नेहा अवस्थी जो रखेंगे आपका ख्याल. तो आइए देखें हम सब आज के परफॉर्मेंसेस बेमिसाल. यस, आई विश द सेलिब्रेशंस मेक यू ऑल स्माइल, चीयर अप एंड फिल योर हार्ट्स विद जॉय एंड हैप्पीनेस. Our school staff and children are ready to entertain you all, so I once again welcome one and all present here. So, gear up yourself to enjoy the program. Thank you. हर शुभ घड़ी की शुरुआत हम परमेश्वर को याद करके करते हैं और हमारे विघ्नहर्ता गणपति गणेश को प्रथम निमंत्रण देते हैं कि उनकी कृपा हम पर बनी रहे. इसीलिए करते हैं आज की रंगारंग शाम का आरंभ गणेश वंदना के साथ, जो कि लेकर आ रहे हैं आपके समक्ष हमारे प्यारे से बच्चे भगवान श्री गणेश के विभिन्न स्वरूपों के साथ. सो पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर द किड्स ऑफ जूनियर केजी बबल्स हु आर गोइंग टू प्रेजेंट द फर्स्ट परफॉर्मेंस विच इज गणेश वंदना. गणपति बप्पा. Thank you, ladies. Deva Shri Ganesha, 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 Deva Shri नजरें
जब शुरुआत ही इतनी अच्छी हो तो आगे क्या होगा ये तो हम सभी इमेजिन कर सकते हैं. आई गेस ऑल ओवर हैंड्स हैव बिकम नम बट दे फॉर श्योर डिजर्व अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज वंस अगेन. Without taking much of your time, permit us to start the program. Smriti, do you feel some turbulence here? Yes, Neha, I do. The heartbeats have gone up and everyone is eager to sink into the depth of music, song, lights and joy. Well, here you are. Today we will have a rainbow of cultural programs under the able stewardship of our teachers. And this rainbow is not going to be of only seven colors, बल्कि ये इंद्रधनुष होने जा रहा है बहुत सारे और बहुत ही अनोखे रंगों का जिसमें आप पाएंगे टेस्टी टोमेटोज को, सुर लय और ताल के संगम को, फिजिकल फिटनेस को, खिलौनों के इमोशंस को, नए रॉक स्टार्स को, अच्छी आदतों को, फैशन के विभिन्न रंगों को, शादी की गुदगुदाती मस्तियों को, भारतीय धर्म की मान्यताओं को, सामाजिक उत्थान को, निर्भय समाज के निर्माण व देशभक्ति की भावनाओं को. सो लेट्स कैरी ऑन विद अवर कल्चरल बोनाजा विच इज गोइंग टू लीव अस ऑल विद मेमोरेबल मोमेंट्स. लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज वेलकम अवर किड्स विद अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज वंस अगेन. अरे नेहा, ये तुम क्या खा रही हो? टमाटर. टमाटर? हाँ, मैंने सोचा थोड़े खा लूँ. यहाँ स्टेज पे टमाटर? अरे लाल लाल रसीले टमाटर जितने दिखने में सुंदर उतने ही खाने में स्वादिष्ट और पौष्टिक. लेकिन बाजार में टमाटर का भाव बहुत बढ़ गया है. अरे बाजार में टमाटर का भाव बढ़ गया तो क्या हुआ? यहाँ टमाटर खाने की होड़ में तो चूहे से लेकर बिल्ली और चींटी से लेकर हाथी सभी है. क्या? चींटी, बिल्ली, हाथी? हाँ, चींटी, बिल्ली, हाथी और बाकी सभी भी. क्या आप सभी जानना चाहते हैं कि आखिर ये माजरा है क्या? तो आइए देखते हैं हमारा टोमाटीना शो, जिसमें बच्चों की एक लोकप्रिय कविता आहा टमाटर बड़ा मजेदार का प्यारा सा चित्रण किया है प्ले ग्रुप चबी चैम्स के इन सुंदर से बच्चों ने. सो लेट्स वेलकम टाइनी टॉट्स फ्रॉम पीजी चबी चैम्स हु आर हियर ऑन स्टेज रेडी विद देयर टोमाटीना शो. टमाटर सेहत के लिए अच्छा होता है. टमाटर ले लो, 3 रुपए किलो. बड़े मजेदार टमाटर, 3 रुपए किलो. आहा टमाटर बड़ा मजेदार, एक दिन इसको चूहे ने खाया, एक दिन इसको चूहे ने खाया, बिल्ली को भी मार भगाया, बिल्ली को भी मार भगाया. आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार. आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार. एक दिन इसको चींटी ने खाया, एक दिन इसको चींटी ने खाया, हाथी को भी मार भगाया, हाथी को भी मार भगाया. आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार. बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार. एक दिन इसको पतलू ने खाया, एक दिन इसको पतलू ने खाया, मोटू को भी मार भगाया, मोटू को भी मार भगाया. आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार, आहा टमाटर बड़ा मजेदार,
हा टमाटर बड़ा मजेदार आहा टमाटर बड़ा मजेदार आहा टमाटर बड़ा मजेदार टमाटर टमाटर ले लो 3 रुपए किलो अच्छे अच्छे को ठीक कर देता है ये टमाटर हाथी को बिल्ली को भी और मोटो को भी टमाटर here that they should never throw tantrums while eating tomatoes or green vegetables because they give you not just strength but lots of immunity against diseases. Yes, Neha, but going to the back to the performance, I must say that what an amazing performance from such a small kids. Yeah, exactly. It was really superb. I think we should clap for them once again. Taliyan basti rehni chahiye parents. Ye sab aap hi ke bacche hain. Please inko protsahit karte rahe. आप सब ने घर पे प्रॉमिस भी किया था कि आप सब बच्चों के लिए बहुत सारी क्लैपिंग्स करने वाले हैं। सात सुरों के संगम को जब लय और ताल का साथ मिलता है तो वह हमारे हृदय व मस्तिष्क के लिए एक आनंदमय अनुभूति होती है जिसमें हम सभी खो जाना चाहते हैं। ईश्वर की बनाई इस दुनिया में संगीत तो हमारे चारों ओर होता है, चाहे वो हो चिड़ियों के चहचहाने में, एक छोटे बच्चे की किलकारियों में या फिर बहती हवा में। पर यह संगीत रोजमर्रा की आपाधापी में कहीं खो जाता है और हमारे कानों तक शायद पहुंच ही नहीं पाता। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आप सभी के लिए हमारे बच्चे ला रहे हैं एक संगीतमय प्रस्तुति स्वर संगम। सो लेट्स वेलकम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 1B हु आर गोइंग टू टेल अस हाउ स्पेशल यू एंड मी आर थ्रू देयर सॉन्ग आई एम स्पेशल यू आर स्पेशल। Whether it's about physical fitness or mental fitness, both are equally important. क्योंकि भाग दौड़ की इस दुनिया में आखिर थकना तो मना है ना? इसलिए we have to be ready for all challenges in life at all times. But honestly speaking, physical fitness की जब बात आती है ना, मैं थोड़ा सा डर जाती हूँ। अरे, इसमें डरने वाली क्या बात है? अरे यार, सारे फिटनेस गुरुज तो खाने पीने के इतने स्ट्रिक्ट शेड्यूल्स बताते हैं that I feel I'm going to be deprived of all that good food. वो चटपटा मसालेदार खाना मैं कैसे खा पाऊंगी?
this is a just misconception, Neha. In fact, we should really watch what we eat, really. And उसके साथ अगर हम दिन भर में थोड़ी सी physical exercises कर लें, तो बस यही हमारे लिए more than sufficient होगा. पर मैं तो दिन भर में बहुत सारा काम करती हूँ. नहीं नेहा, by physical activity I mean a good physical exercises like yoga and aerobics. Oh, aerobics. Aerobics से याद आया that our next performance is also going to be aerobics, which will have rhythmic exercises with strength training routines with the goal of improving flexibility. Yes, exactly. So ladies and gentlemen, now get ready for a breathtaking performance by our students. And I would like to mention here very proudly that our students have undergone these physical training programs throughout the year under the able guidance of their teachers. And the result is here for all of us to see. So please welcome students of class 1A who are going to show us how much fun and exciting aerobics can be. Ladies and gentlemen, please welcome the students for their aerobic performance here. Thank you.
बात है. वेरी ट्रू. माय गॉड, द एरियल एक्ट हैज लेफ्ट मी टोटली ब्रेथलेस. आई वाज वेटिंग विद बेटेड ब्रेथ व्हेन दिस गर्ल इज गोइंग टू कम डाउन. या वेरी ट्रू. इतनी छोटी बच्ची और इतना ब्रेव एक्ट. आई रियली कैन नॉट फील एनी सेंसेशन राइट नाउ स्मृति. आई थिंक आई हैव गॉन टोटली नंब. हाँ नेहा, हम सभी को एक बार फिर से बच्चों के इस प्रयास के लिए तालियां बजानी चाहिए क्योंकि वो अंदर से वेट कर रहे हैं तालियों के लिए. व्हाट अ कोऑर्डिनेशन आई मस्ट से. इट्स ट्रूली सेड दैट प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. इतने छोटे बच्चे और सच आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंसेस, रियली अमेजिंग. Yes, this was no less than an example of perfection. Whether it was the dance, the music, the actions, the energy, or the coordination, it was all just so perfect. Yeah, when you're talking about the perfectness, absolutely, everything is here so perfect today. But friends, don't you think we can lead a happy and healthy life if we stop worrying, stop taking our burdens as a burden, and try laughing freely without any boundaries? फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि आप सभी भी अपने फिटनेस प्लान्स को लेके कुछ ज्यादा ही सीरियस हो रहे हैं. तो चलिए माहौल को थोड़ा हल्का बनाते हैं कुछ मजेदार जोक्स के साथ. नेहा, ये बताओ, एक ऐसे आदमी को तुम क्या कहोगी जो लगातार बोलता जा रहा हो और वो भी तब जब उसे कोई नहीं सुनना चाहता. वेल, स्मृति, मुझे बिल्कुल नहीं पता इसका जवाब क्या है. यस नेहा, इसका जवाब है एंकर्स. क्या? वेरी ट्रू. लगता है नेहा इस जोक से और भी ज्यादा सीरियस हो गई है. इससे पहले कि शी गेट्स वायलेंट, पेश है आपके सामने खिलखिलाते जोक्स के साथ स्पार्कलिंग जूनियर केजी से नोशी जैन. कम नोशी, यू आर वेलकम ऑन स्टेज. हेलो, आई एम नोशी जैन. आई ईट इन जूनियर केजी स्पार्कलिंग एंड आई एम गोइंग टू रिसाइट अ जोक. एक मोटी आंटी थी, वो डॉक्टर के पास गई. फिर वो डॉक्टर से कहती है, मैं इतनी मोटी हूँ, मैं कैसे पतली हूँ? तो डॉक्टर कहते हैं, खेलो कूदो पतली हो जाओगी. फिर वो वन मंथ बाद आई, फिर वो डॉक्टर से कहती है कि मैंने तो 5 times खेला, मैं पतली नहीं हुई. तो डॉक्टर ने बोला, ऐसा कौन सा गेम खेला भैया? तो कहती है, चाहिए और तोता और आए. अरे अंकल आंटी, थोड़ी जोर से तो क्लैपिंग कर दीजिए. एक मामू था, वो डॉक्टर के पास गया. फिर वो डॉक्टर से कहता है, मेरे पेट में दर्द हो रहा है. तो डॉक्टर कहते हैं कि तुम्हारी किडनी फेल हो गई है. तो मामू रोने लगा. फिर वो थोड़ी देर बाद आंसू पोंछ के कहता है कि कितने नंबर से फेल हुई है. थैंक यू. आई थिंक ये सारे बच्चे हुपलास के साथ ऐसे खेल रहे थे जैसे कोई बच्चा अपने खिलौनों के साथ खेल रहा हो, है ना? है ना नेहा? नेहा, हाँ. ये तुम किस सोच में पड़ गई? अरे स्मृति, मैं वो अपने प्यारे प्यारे रंग बिरंगे खिलौनों को याद कर रही थी जिनसे हम बचपन में खेला करते थे. इनफैक्ट जब हम छोटे थे, टॉय शॉप का शायद ही कोई खिलौना होता था जो हम नहीं चाहते थे. Yes. But toys are not just items for recreation. In fact, they ever give our children insight into a different world altogether. और जहाँ लड़कियाँ बारबी डॉल से खेलना पसंद करती हैं, वहीं लड़कों की पहली पसंद होती हैं रोबोट्स एंड कार्स. वेल, आज यहाँ बैठे सारे बच्चों के लिए आ रहा है एक मैजिकल एक्सपीरियंस जो उन्हें ले जाएगा टॉय लैंड में. स्मृति, क्या आपको पता है कि जब टॉय शॉप रात को बंद होती है तो अंदर सजे हुए सारे टॉयज क्या करते हैं? नहीं नेहा, मुझे तो नहीं पता. क्यों ना ऐसा करें कि आज यहाँ बैठे बच्चों से पूछें कि वो क्या कहते हैं. क्यों बच्चों, आप तैयार हैं? बच्चों, आपको पता है कि टॉय शॉप जब रात को बंद होती है तो अंदर सजे हुए सारे टॉयज क्या करते हैं? क्या वो बोलते हैं, क्या वो लड़ते हैं, या फिर वो नाचते गाते हैं?
वेल, आप सभी को ये बताने के लिए एक बहुत ही सुंदर सी दुनिया बनाई है ब्लॉसम्स नर्सरी के प्यारे से बार्बीज और रोबोट्स ने, हु आर नाउ गोइंग टू शो अस दैट रोबोट्स एंड बार्बीज आर नॉट जस्ट टॉयज बट दे टू हैव अ हार्ट फुल ऑफ इमोशंस. यस, सो लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज वेलकम द किड्स ऑफ ब्लॉसम्स नर्सरी विद देयर डांस परफॉर्मेंस ऑन रोबोटिक्स विद अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. Boom, Roboda, Roboda, Roboda. Zoom, zoom, Roboda, Roboda, Roboda. Boom, boom, Roboda, Roboda, Roboda. Zoom, zoom, Roboda, Roboda, Roboda. चला अब ये सारे टॉयज टॉय शॉप के बंद हो जाने के बाद क्या करते हैं. आई मस्ट से व्हाट अ परफॉर्मेंस.
and entertaining. And the costumes were equally lovely. The Barbies and the robots actually looked their part. Amazing. In fact, ye sari performances yahan baithe sare parents ke liye naye naye surprises la rahi hai. Because most of us could never imagine how wonderfully and gracefully our children could dance and act until we saw them performing here today. Ji haan, main dekh sakti hoon hamari audience ke chehron par wo badi si smiles jo hum shayad hi ek dusre ke chehron par dekhte hain in the course of our busy lives. So I think we should thank our children for giving us such a great reason to enjoy, relax and have loads of fun and masti. Neha, ye achanak se tumne kaale chashme yahan kyon chadha liye bhai? Yahan to koi dhoop nahi hai. Ye style hai, style. Style? Ji haan, aur kaale chashme ko to chhodo. ये जो रुमाल आपके पास है, क्या आपने कभी सोचा है कि ये भी एक स्टाइल स्टेटमेंट बन सकता है? वो कैसे? मुझे तो नहीं पता। ये जानने के लिए आपको देखनी होगी हमारी नेक्स्ट परफॉर्मेंस, जिसमें होगा मस्ती भरा रॉकिंग पंजाबी डांस ऑन द नंबर आई कैन डांस। आई कैन डांस? अरे वाह, फिर तो हमें जल्दी अपने प्यारे से बच्चों को यहाँ पे बुलाना चाहिए स्टेज पर। जी हाँ स्मृति, बिल्कुल। और यहाँ मैं ये भी बताना चाहूंगी दैट दिस डांस इज फ्रॉम द सॉन्ग दिस आई कैन डांस इज फ्रॉम द मूवी यमला पगला दीवाना विद स्टार एक्टर धर्मेंद्र और आज उनका बर्थडे है द एक्टर धर्मेंद्र सो वी आर डेडिकेटिंग दिस होल परफॉर्मेंस टू द एक्टर जी हाँ स्मृति तो आप बिना कोई भी देर किए हम बुलाते हैं हमारे भोले भाले पर बिजली की तरह तेज प्यारे से बच्चों को सो ऑडियंस प्लीज वेलकम आ क्यूट लिटिल पंजाबी रॉक स्टार्स फ्रॉम पीजी मैरी गो टू अनलीश द नेक्स्ट रॉकिंग परफॉर्मेंस आई विल डांस लाइक दिस ओनली हूं मैं तो ऐदा ही नचना तो कोई फिक्र नहीं रहती मर्जी के मैं चढ़ चढ़ के
ਖਿੱਚਣਾ बच्चों ने इतनी जोशीली परफॉर्मेंस दी है कि आज की सारी शाम का माहौल मस्ती से भर गया है। वैसे नेहा, यू आर एब्सोल्युटली राइट। नाउ आई नो कि असली स्टाइल क्या होता है। वी श्योर हैव लॉट्स एंड लॉट्स टू लर्न फ्रॉम अवर किड्स ओनली। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट आवर रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल मैम टू काइंडली कम ऑन स्टेज एंड ऑल्सो वेलकम आवर चीफ गेस्ट। ड्यू टू सम other schedules, our chief guest wants that he should give the encouragement to the children in between the program. Sir, I would like to request you to kindly come up on the stage and few lines you have to say for our children. Hello. Give blessings to our children so that our little kids are encouraged and sir, they are eagerly waiting for you. Sir, please. सुधा मेमोरियल किड्स जी एजुकेशन सेंटर किदवई नगर, आज के एनुअल फंक्शन में उपस्थित संस्था के चेयरमैन आदरणीय डॉक्टर ए के गुप्ता साहब, डायरेक्टर मेरे छोटे भाई अर्पित गुप्ता जी, प्रिंसिपल, टीचर्स, ऑल द पेरेंट्स, नन्हे मुन्ने बच्चे यहाँ पर उपस्थित, सभी साउथ सिटी के और कानपुर के नागरिकगण, मैं सबसे पहले बधाई देना चाहता हूँ, अपनी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ एजुकेशन सेंटर के इस विद्यालय परिवार के अपने छोटे भाई अर्पित गुप्ता को, क्योंकि मैं शुरुआत से लेकर आज तक मुझे ऐसा लगता है कि जिस दिन से यह विद्यालय चालू हुआ उस दिन से लेकर आज तक हमेशा आगे बढ़ता रहा और मैं उसमें इतनी मुझे खुशी मिलती है, इतनी खुशी मिलती है कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता, उसे बता नहीं सकता कि इतनी मेहनत और लगन से पूरे विद्यालय के टीचर्स ने, प्रिंसिपल ने और मेरे छोटे भाई अर्पित गुप्ता ने इसको इतना आगे ले गया और अपना दूसरा विद्यालय भी इसको उन्होंने खोला, इसके लिए मैं इन्हें अपनी तरफ से शुभकामनाएं देना चाहता हूं। साउथ सिटी के अंदर यह जरूर कहना चाहता हूं कि जिस क्षेत्र में हम लोग रहते हैं पिछले 10 वर्षों में उसने आगे बढ़ाने का प्रयास किया है, क्योंकि कानपुर नगर के अंदर पूरे इस देश के अंदर जहां जहां साउथ है वो हमेशा तरक्की की तरफ रहा है और केवल एक कानपुर का ऐसा साउथ था जो तरक्की नहीं कर रहा था, लेकिन आज मुझे ऐसा लगता है जो मेरा सपना था वो पूरा हुआ है। आज साउथ तरक्की के मार्ग पर प्रशस्त कर रहा है, चाहे वो एजुकेशन के क्षेत्र में हो, चाहे डेवलपमेंट के क्षेत्र में हो, किसी भी क्षेत्र में हो साउथ तरक्की का मार्ग प्रशस्त कर रहा है। इसके लिए मैं वहां के सारे लोगों को अपनी तरफ से शुभकामनाएं देना चाहता हूं, बधाई देना चाहता हूं इस विद्यालय परिवार को और नन्हे मुन्ने बच्चों के उज्ज्वल भविष्य की कामना करते हुए कि आगे बढ़े, क्योंकि जिस क्षेत्र की जिसमें रहने वाले लोगों में जहां पर एजुकेशन जितनी तरक्की का मार्ग प्रशस्त करती है, जितनी आगे जाती है, वही क्षेत्र उतना डेवलपमेंट का प्रतीक माना जाता है, वही क्षेत्र उतना आगे बढ़ता है, ऐसा मेरा विश्वास है। मैं एक बार फिर से अपने भाई छोटे भाई अर्पित गुप्ता को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और इसको ये कहता हूं, मुझे सबसे अच्छा यहां पर ये लगता है, मैम ये जरूर बताना चाहता हूं कि मैं पूरे कानपुर में, मुझे ऐसा लगता है कि मैं कोई भी ऐसा विद्यालय नहीं है जिसमें मैं नहीं गया हूं, लेकिन एक ही मैं इसके लिए बहुत बधाई देना चाहता हूं आप सबको कि मैं टाइम पर आता हूं और टाइम पर प्रोग्राम शुरू होता है, वो केवल किड्स जी एक ऐसा विद्यालय है जिसमें और कहीं पर भी मैं टाइम पर नहीं, क्योंकि मैं अपने स्कूल में भी मुझे इस बार एक घंटा वेट करना पड़ा चीफ गेस्ट को लेकर, लेकिन यहां पर मैं भी एक बात कहता हूं कि किसी स्कूलों में जाते हैं तो मैं भी एक घंटा लेट जाता हूं, लेकिन किड्स जी में क्योंकि वो बुलाते ही हैं, कहते हैं कि आपको 5:30 का टाइम दिया, आप 6:30 बजे आइएगा, लेकिन यहां पर 4:30 का मतलब अर्पित का 4:30 है और मैं भी अभी कोई भी ऐसा टाइम कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि 4:30 से मैं 4:29 पर यहां पर उपस्थित नहीं हुआ, ऐसा मेरा भी इस विद्यालय परिवार के प्रति हमेशा समर्पित भाव रहा है। मैं इन्हें अपनी बधाई देता हूं, ये आगे बढ़े, आप सब आगे बढ़े, यहां के बच्चे आगे बढ़े, साउथ सिटी आगे बढ़े और उसमें आपका यह सेवक जिस भी काम आए आपके लिए समर्पित रहे। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। थैंक यू सर
for your motivation to kids and encouragement to us, so that we can move ahead to educate the future citizens of our country and achieve the success. Should we carry on with our show? Please once again clap for our kids. They are ready. Thank you very much, ma'am, and thank you very much, sir. It's very well said कि यहाँ पर सारे काम टाइम से होते हैं, but we are really very thankful to Chief Guest sir कि उन्होंने एक ये पॉलिसी बनाई हुई है कि किसी भी छोटे बच्चों के प्रोग्राम में वो बहुत जल्दी पहुँचते हैं ताकि उनके बच्चों को वेट ना करना पड़े. And thank you very much, sir, for this. जी हाँ, हमें clap from the audience, absolutely. हमें surely सर से कुछ सीखना चाहिए और हमारे प्यारे बच्चों से भी सीखना चाहिए. इतने उत्साह से ये सारे परफॉर्मेंसेस वो देते चले आ रहे हैं. और लर्निंग की अगर बात करें तो हम सभी जानते हैं दैट लर्निंग इज अ नेवर एंडिंग प्रोसेस. हम सभी जीवन भर कुछ ना कुछ सीखते ही रहते हैं, है ना स्मृति? हाँ नेहा, हमने तो अपने बचपन से लेकर आज तक बहुत कुछ सीखा, पर आजकल हमारे बच्चे हमारे प्यार व दुलार में थोड़े जिद्दी हो जाते हैं और उनकी ये जिद उनकी सेहत के लिए भी नुकसानदायक होती है. पर इस बात का सलूशन है आपके पास कोई? यस नेहा, डेफिनेटली. वी विल नाउ हैव अ ड्रामा कम लेसन फॉर अवर लिटिल बर्ड्स हु आर ऑल सेट टू स्प्रेड द फ्रेग्रेंस ऑफ देयर टैलेंट इन फ्रंट ऑफ यू. द लेसन हियर इज टू इनकल्केट गुड हैबिट्स, बट दिस इज ऑल्सो ट्रू, अ पर्सन लर्न्स फ्रॉम हिज मिस्टेक्स ओनली. सच है, और जीवन में अच्छी आदतों का होना कितना जरूरी है ये बात आपको अपने अनुभव से बताने आ रहे हैं क्लास नर्सरी के स्टूडेंट्स पुन्नू की स्टोरी लेकर.